लेमन ग्रास एक जड़ी बूटी है जिसका वैज्ञानिक नाम सिम्बोपोगन सिट्रेटस है। इसमें मौजूद नींबू की सुगंध के कारण इसका व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। ये एक 12 मासी घास है जो कि भारत और ट्रॉपिकल रीजन्स में उगाया जाता है। इसके व्यंजनों में उपयोग के अलावा लेमन ग्रास में औषधीय लाभ भी पाए जाते हैं। तो आइए जानते हैं लेमन ग्रास के मुख्य फायदों के बारे में। नंबर 1, कोलेस्ट्रॉल के लिए। लेमन ग्रास में एंटी हाइपरलिपिडेमिक और एंटी हाइपरकोलेस्ट्रोलेमिक गुण होते हैं जो स्वस्थ कोलेस्ट्रॉल के स्तर को सामान्य रखने में मदद करते हैं। अध्ययनों से पता चला है कि लेमन ग्रास के नियमित सेवन से ट्राइग्लिसराइड के स्वस्थ स्तर को सामान्य रखने और शरीर में एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी महत्वपूर्ण होते हैं। नंबर 2, कैंसर से बचाव करें। शरीर की स्वस्थ सामान्य कोशिकाओं को प्रभावित किए बिना विभिन्न प्रकार के कैंसर के उपचार के लिए लेमन ग्रास बहुत ही प्रभावी है। लेमन ग्रास के एंटी कैंसर गुण त्वचा के कैंसर की रोकथाम में बहुत लाभकारी होते हैं। नंबर 3, खराब पेट का उपचार करें। अध्ययनों से पता चलता है कि लेमन ग्रास के तेल में एंटी माइक्रोबियल और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं। लेमन ग्रास के सूजन को कम करने वाले गुण कब्ज, अल्सरेटिव कोलाइटिस, दस्त, मतली और पेट में दर्द के उपचार के लिए फायदेमंद होते हैं। नंबर 4, अनिद्रा के लिए। मांसपेशियों और तंत्रिकाओं को शांत करने में लेमन ग्रास बहुत ही मददगार है। इससे नींद को बेहतर करने में मदद मिलती है। रिसर्च के अनुसार लेमन ग्रास चाय में शामक और हिप्नोटिक गुण होते हैं जो नींद की अवधि और गुणवत्ता बढ़ाने में मदद करते हैं। नंबर 5, अस्थमा से बचाएं। खांसी और सर्दी के इलाज में इसके प्रभावों के लिए आयुर्वेदिक चिकित्सा में लेमन ग्रास का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। अन्य लाभकारी घटकों के साथ साथ इसमें विटामिन सी भी होता है जो बंद नाक, फ्लू और ब्रोंकाइल अस्थमा जैसे अन्य श्वसन विकारों से राहत प्रदान करता है। नंबर 6, बुखार कम करने के लिए। इससे बुखार को कम करने में मदद मिलती है। लेमन ग्रास के एंटीपायरेटिक और डायफोरेक्टिव प्रभाव का प्रयोग आमतौर पर आयुर्वेदिक चिकित्सा में बुखार का इलाज करने के लिए किया जाता है। नंबर 7, संक्रमण से बचाएं। लेमन ग्रास एक एंटीसेप्टिक के रूप में काम करता है और इसके एंटीबायोटिक और एंटीफंगल गुणों की वजह से यह दाद, फफोले, खुजली और मूत्र पथ के संक्रमण जैसे संक्रमणों के उपचार में प्रभावी है। नंबर 8, सिर दर्द के लिए। इसके एनाल्जेसिक गुणों के कारण लेमन ग्रास सिर दर्द और माइग्रेन की वजह से दर्द और परेशानी को कम करने में मदद करता है। नंबर 9, तनाव का इलाज करें। लेमन ग्रास एक शांतिदायक दवा है और नर्वस सिस्टम के लिए बहुत ही बढ़िया टॉनिक है। यह मन को उत्तेजित करता है और घबराहट, चक्कर, अल्जाइमर और पार्किंसंस जैसे मानसिक विकारों से मुकाबला करने में मदद करता है। यह तनाव के कारण चिंता और थकान के लक्षणों को कम करने में सहायक है। नंबर 10, डायबिटीज का इलाज करें। टाइप 2 डायबिटीज के इलाज में लेमन ग्रास बहुत ही लाभकारी साबित हुआ है। अध्ययनों से पता चलता है कि इसमें मौजूद सिट्रोल इंसुलिन का बेहतर स्तर बनाए रखता है और शरीर में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। नंबर 11, अरोमा थेरेपी में। लेमन ग्रास में एंटीफंगल, कीटनाशक और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं। लेमन ग्रास तेल का उपयोग एरोमा थेरेपी में व्यापक रूप से किया जाता है। इसके चिकित्सीय प्रभावों के कारण शरीर को फ्रेश रखने में मदद मिलती है।